क्या आप भी अपने बच्चों को कफ सिरप पिलाते हैं? तो फिर आप सावधान हो जाए, क्योंकि ये जो 4 कफ सिरप आप देख रहे हैं ये जानलेवा है। साउथ अफ्रीका के गाम्बिया के देश में इन कफ सिरप की पीने की वजह से 66 बच्चों की मृत्यु हो गई है और डब्ल्यूएचओ ने भी इसे बैन कर दिया गया है। और पश्चिमी देशों में, यूरोप में, अमेरिका में ये पहले से बैन है, लेकिन भारत में इसे बैन नहीं किया गया है। दरअसल इसके अंदर जो यूज होने वाले 2 एलिमेंट्स है, जो कि डाइथेनियल ग्लाइकोल और इथेनियल ग्लाइकोल, जो कि स्वाद में मीठापन लाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, उनकी वजह से जो है कि रिएक्शन आ सकता है और बच्चे को शुरुआत के स्टेज में पेट में दर्द हो सकता है, उल्टियां हो सकती है। सेकंड जो स्टेज होता है उसमें किडनी या फिर हार्ट पर असर हो सकता है और इसके कारण जो है बच्चे को पैरालाइज हो सकता है, बच्चे की मृत्यु भी हो सकती है। भारत सरकार इसके ऊपर जांच कर रही है, लेकिन आपको भी सावधानी रखनी चाहिए।